अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मक्का तो आप दोस्तों के लिए एक ऐसी डील लेके आया जो 8,800 रुपए में आपको बहुत ही मुनासिब कीमत में मक्का तो से मिलने जा रही है। 8,800 रुपया जेब पाना है तो टानू बहुत ज्यादा आइटमें मिलने जा रही हैं। जो मार्केट में आपको वही पैकेज आपको 14 से 15,000 रुपए का मिलेगा, मक्का टो पे 8,800 रुपए में मिलने जा रहा है। आधी कीमत पे पैकेज लगा दी है मक्का टो ने। और ये ऑफर जो है ये नए साल के ऑफर है, आपको नए साल तक ये चलती रहेगी। एडमें कराऊं तो आगे आपको पता चले, जिसमें जी आपको एक मडगार्ड सेट मिल जाएगा, एलजी ब्रांड का फ्रंट मोनोग्राम मिल जाएगा, गरारी सेट मिल जाएगा, एसएनएस कंपनी का 20,000 किलोमीटर की वारंटी होती है। उसके बाद मीटर मुकम्मल न्यू मशीन के साथ 5,000 किलोमीटर मशीन की वारंटी है। उसके बाद वायरिंग टोयो की मिल जाएगी प्योर कपड़ में। उसके बाद हार्डन क्रोम वाला मिल जाएगा, चैन कवर मेटल का मिलने जा रहा है इस पैकेज में। उसके बाद जी वेंडर का सेंसर मिल जाएगा आपको इस पैकेज में, फ्रंट मोनोग्राम मिलेगा, चार जी आपको एक हेडलाइट मुकम्मल मिल जाएगी। उसके बाद एक बैक स्टार 26 मॉडल में टैंकी टॉप है। ये टोटल एट में मॉडल में 14 से 15,000 आपको इंतहाई मुनासिब कीमत पे 8,800 रुपए में मिलने जा रही है। अगर घर बैठे ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन बिल्डर भी जा रहा है। रब्ता करना है 0305 49 58 800। भाई दुकान का विजिट करना है तो शादरा फरखाबाद चौक में मक्काटो के नाम से हमारी शॉप है, वहां पे आके विजिट कर सकते हैं। घर बैठे ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन बिल्डर भी जा रहा है।